प्लीज़ इस फोटो को देखें और बताएं इस फोटो में क्या क्या खतरा है। कंस्ट्रक्शन साइट पे ऐसे खतरे कितने खतरनाक हो सकते हैं। प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कर हमारा चैनल। और साइट पे एक ट्रैक्टर ब्लॉक लेके आया था और ओवरलोड की वजह से ऐसा आगे से उठ रहा है पूरा। अब इसको हम सेफ आगे बढ़ाने के लिए हम जेसीबी से पुश करवाएंगे ताकि वो सेफ जा सके। देखिए कैसे उठ रहा है। देखिए मानो ऐसा लग रहा है कि स्टैंड कर रहा है।